Redmi Note 9 Pro। प्रॉब्लम है इसमें साउंड की, वॉल्यूम कम है काफ़ी ज़्यादा, बहुत हल्का वॉल्यूम है जो कि हमें बढ़ाना है। ओके स्टार्ट। अपने चैनल की वीडियो बनाएंगे। नहीं सीधा रखो, तुम वैसे ही रखो। हाँ ये इस एंगल से, ये तो पूरी एंगल से बनती है। अरे मैं मोटा बैठा बेटा। रियलमी ने पहले भी आईफोन की कॉपी करी थी और अभी ठीक है बट इंश्योरेंस ने कवर किए लाखों लोगों के ट्रिप्स इन सो मेनी कंट्रीज 24/7। 50 सेकंड की हो गए। यहाँ वाली